मैं आज आपको किस चीज़ के बारे में बताने वाला हूँ, आप लोगों ने सोचा भी नहीं होगा। मैं एक टैबलेट के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। उस टैबलेट के बारे में आप लोगों ने अभी तक सोचा भी नहीं होगा कि मैं आज आपको किस टैबलेट के बारे में बताने वाला हूँ। भाई, ऐसी कौन सी टैबलेट हो सकती है जिसके बारे में मैं अभी बताने वाला हूँ और जिसकी आजकल बहुत ही ज़्यादा डिमांड चल रही है। ऐसी टैबलेट जिसकी बहुत ही डिमांड चल रही है, ऐसी एक सीजन चल रही है ये, जो कि इस टैबलेट की बहुत ही ज़्यादा डिमांड चल रही है। देखिए, मैं आपको कौन सी टैबलेट के बारे में बताने वाला हूँ। आज मैं आपको बताने वाला हूँ टैबलेट। देखिए कौन सी टैबलेट है। टैबलेट है सिनरेस्ट। यह टैबलेट सिनरेस्ट किस काम आती है, क्या क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हैं, बेनिफिट हैं और क्या क्या इसके प्रिकॉशंस हैं। देखिए, मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए, पहले तो ये देखिए कि यह टैबलेट किस किस काम आती है। एलर्जी के, कोल्ड फ्लू, वही हर किसी को जुकाम चल रहा है भाई। नेजल कंजेशन, नाक बंद हो रही है लोगों की, पानी बह रहा है, ठीक है। छींक, साइनस, स्नीजिंग, रनी नोज, जो मैं आपको अभी अभी बताया है कि इस काम में यह टैबलेट उपयोग की जा सकती है। अब देखिए इसमें एक्टिव इंग्रेडिएंट क्या क्या है, मतलब यह टैबलेट किस किस कॉम्बिनेशन से बनी हुई है। देखिए, सिनरेस्ट टैबलेट टिपिकली कंटेन ए कॉम्बिनेशन ऑफ पैरासीटामोल। इसमें पैरासीटामोल साल्ट है, वो भी इसमें मिला हुआ है, जो हमें पेन रिलीफ, मतलब दर्द में आराम करता है। जो हमारे जब भी नाक छींक होती है तो फिर या फिर लगातार नाक बह रही है तो दर्द होने लगता है, चेस्ट में पेन होने लगता है थोड़ा बहुत, तो इसमें पेन रिलीफ और फीवर, ये पैरासीटामोल से रिलीफ मिलता है। अब फेनिलिफिरिन, जो नेजल नाक बह रही है जिसके लिए रिलीफ करता है, ठीक है। और ये तीसरा साल्ट जो है क्लोरफेनेरामाइन, तो ये एलर्जी रिलीफ के लिए है। तो ये तीन चीज़ों में काम करती है, मतलब तीन चीज़ों के लिए एक्टिव इंग्रेडिएंट इसमें मिले हुए हैं। जो एक्टिव इंग्रेडिएंट हमको ये दिखाई दे रहे हैं, पैरासीटामोल, फेनेलिफ्रिन, हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरफेनिरामाइन मैलेट, ये तीन साल्ट से मिलकर ये टैबलेट बनी हुई है, ठीक है। अब इसके बेनिफिट क्या क्या हैं, जो आपको ये दिख रहे हैं। फास्ट एंड इफेक्टिव रिलीफ फ्रॉम कोल्ड, फ्लू एंड एलर्जी सिम्टम, कॉम्बिनेशन थेरेपी फॉर मल्टीपल सिम्टम्स और कन्वीनिएंट डोजेज फॉर्म, ये आपको इसके बेनिफिट दिख रहे होंगे, ठीक है। इसके अलावा इसके साइड इफ़ेक्ट भी हैं। जब भी आप ये टैबलेट लोगे तो आपको थोड़ा बॉडी में, मतलब ड्राउजीनेस, डिजीनेस महसूस होगी कि बॉडी काम नहीं कर रही है, आलस सा आएगा थोड़ा बहुत, ठीक है। उसके अलावा नोजिया, जी मचलन, वॉमिटिंग भी हो सकती है थोड़ी बहुत, ऐसा लगेगा कि आपका, मतलब कि वॉमिटिंग आ रही है आपको। स्टमक अपसेट, पेट भी खराब हो सकता है, ठीक है। ये इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। अब प्रिकॉशंस भी देख लीजिए क्या क्या प्रिकॉशन है। जब ये टैबलेट खाओगे तो हाई ब्लड प्रेशर, ठीक है, हार्ट डिसीज, थायराइड डिसऑर्डर, डायबिटीज, प्रेगनेंसी एंड ब्रेस्ट फीडिंग, भाई ये चीज़ें जिसको भी पहले से हैं, यदि किसी का ब्लड प्रेशर हाई रहता है, चाहे कोई भी हो, उसका ब्लड प्रेशर यदि हाई रह रहा है, कोई हार्ट यानी दिल से भी जुड़ी हुई बीमारी है, थायराइड की बीमारी है,
या शुगर है, या फिर प्रेगनेंसी या ब्रेस्ट फीडिंग हो रही है, मतलब कि बच्चा कोई स्तनपान कर रहा है दूध का, तो उसको ये टैबलेट लेने से पहले डॉक्टर से एक बार कंसल्ट करना ही होगा। बाकी यदि कोई नॉर्मल मनुष्य है तो ये टैबलेट ले सकता है, तो उसको जल्दी रिलीफ मिल जाएगा। आशा करता हूँ कि आपको समझ आ गया होगा इस टैबलेट के बारे में, और यदि कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।